दोस्तों यह वीडियो उन सभी आलसी लोगों के लिए है जो कितनी भी महंगी से महंगी अलार्म क्लॉक ले आते हैं, लेकिन यह वह लोग हैं जो सुबह उठते ही स्नूज करके दोबारा सो जाते हैं। लेकिन अब आपके साथ ऐसा नहीं होगा, क्योंकि अब मार्केट में ऐसी एक अलार्म क्लॉक आ गई है जो आपको जमीन पर पैर रखने के लिए मजबूर कर देगी, जिसका नाम है ड्यूज अलार्म क्लॉक। इस पायदान से दिखने वाली अलार्म क्लॉक में अगर आपने एक बार अलार्म सेट कर दिया तो इसे बंद करने के लिए आपको इस पर अपने पैर कुछ देर तक रखने होंगे, तब कहीं जाकर ये इस न्यूज होगी। और इसकी खास बात यह है कि आपको मोटिवेशनल स्पीच भी सुनाई गई ताकि आपका पूरा दिन पॉजिटिव रहे। ये तो मेरे जैसे लोगों के लिए है, अगर आप भी मेरे जैसे हैं तो ये आपके लिए एक अच्छा ऑप्शन रहेगा। दोस्तों कौन कौन आलसी है हमें कमेंट में जरूर बताएं।